गाइस हम लोग मछली पकड़ने के लिए जा रहे हैं। ये देखिए हम लोग का कटिया तीन तीन लगाया है। तो भैया पुल देखिए कितना डेंजर है। गाइस हम लोग जा रहे हैं पुल के उस पार मछली पकड़ने के लिए। ये बहुत खतरनाक पुल है, देखिए हिल रहा है कितना जोर जोर से। ये देखिए गाइस कितना डेंजर रास्ता है इधर, थोड़ा भी मिस्टेक हुआ और ये नीचे सीधे। कौन है रे जो चल निकल निकल निकल। हमसे पंगा बेटा, हमसे पंगा। चल निकल ले जल्दी। तो गाइस हम लोग आ गए हैं लोकेशन पर अपना, और उधर बांग्लादेश है और ये इंडिया है। देखिए उधर जाने का परमिशन नहीं है, परमिशन लेना पड़ता है हम लोग। और इधर हम लोग मछली पकड़ेंगे। ये हमारा छिप अटक गया है, अभी नम रहा है ये। आते आते कटिया फंसा चुके हैं हम लोग। कितना बुरा दिन है आज हमारा यार, पानी में नामना पड़ रहा है इतना ठंडी में। पाप रे पाप। दो तो मछली मिला है, अब नहीं मिल रहा है इसलिए जा रहे हैं और दूर मछली पकड़। रे रे रुक रुक रे साला रुक, इतना तेज कहाँ भागा था उन सब। यह हमारे इंडिया ऊपर बा बांग्लादेश। तो पहले यहाँ चेक पोस्ट है, अभी हट के चल गए बा उधर। फिलहाल यहाँ कोई चेकिंग नहीं खे, तो इसीलिए हम लोग पकड़े जाते हैं जहाँ मछली उस पार। तो भैया लोग बताओ कौन कौन बांग्लादेश घूम चुकल हैं उन सब, उनके कमेंट करके जल्दी से। ये देखो पलाव मछली पकड़ा था जा कैसे हम लोग। आप लोग के पकड़े के हो तो हमको कमेंट करके बताओ, हम लोग ट्रिक बता दें कैसे पकड़ल जाला। और देखो कितना मछली पकड़ ले है जा, अभी ज़्यादा ना थोड़ा सा ही पकड़ा है नहीं। फिर से पकड़े खातिर फेंक दिला छिप। अरे रे इस बार बड़ा पकड़ ले बड़ा। ये देखा उड़ गई मछली। छुटा के अंदर रखे के बा, घर जाके मस्त फ्राई करके खाए के बा के। भैया लोग मछली पकड़ के हम लोग घर जाते हैं जा। अरे ई कौन है, ये तो आइटम है सामने तीन तीन गो। अरे चल चल जल्दी जल्दी चल, दौड़ दौड़। ओए आइटम, ओए आइटम रुको रुको। सामने गाइस लड़की है दो दो। ये क्या भाई, ओ खांकी मांगी। बाप रे बाप, सामने खाई बा। यहाँ से गिरले से नानी याद आ जाए, सीधे हॉस्पिटल जाए के बा। फिलहाल हमके नहीं गिरे के आगे जाए के बा। और देखत रहा सामने आइटम सबके हमारे बंगाल के, देखा बंगाली आइटम सब 8 का लगा था उन सब। वाह, ये देखा हमारा वेस्ट बंगाल का कितना डेंजर रास्ता। ये देखो बाप रे बाप। गाइस ये देखिए कैसा पुल है, अरे बाप रे बाप। कैसा कैसा रास्ता है और आदमी भी कैसा कैसा है। और हम लोग घर आ चुके हैं। वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करके जाना। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।